तो गाइस ये बंदा साइकिल से जा रहा होता है, तभी उसके बगल से एक कार आता है और उसके ऊपर पानी उड़ाते हुए चला जाता है। इस बंदे को कार वाले के ऊपर गुस्सा आता है और ये वहाँ से चला जाता है। फिर ये गुस्से में एक पुरानी कार को लाता है और उसके सारे पार्ट को अलग करने लग जाता है। तो गाइस ये आदमी एक ऐसा कार बनाने वाला है जिसे देखकर तुम लोग के भी होश उड़ जाएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बजा दो। तो गाइस ये आदमी लकड़ी की मदद से कार को बना लेता है और कार को पेंट कर लेता है। अब हमारी कार बनकर तैयार है, चलो इसे चलाकर दिखाते हैं।